Yo, what's up guys, this is Arban Singh और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा how to stereo-wide your vocals without having any phase issue इसके लिए चाहिए हैं आपको दो vocals एक हो गई हमारी main vocal और दूसरी vocal जो हमने आर्टिस से दुबारा गवाई है वो use करके हम अपनी vocals को stereo-wide करेंगे तो आपने जो पहली main vocals पे जितने भी effects या plugins लगाए हैं प्रोसेसिंग की है वो आपको stereo-wide vocals पे as it is copy and paste करने हैं ठीक है उसके बाद आपको एक plugin एड़ करना है वो है stereo shaper और इसमें delay कर देंगे हम increase widening के लिए next stereo shaper को हम रखेंगे उपर और इसके नीचे parametric EQ हम जो stereo-wide vocal है उसके lows और highs ट्रिम कर देंगे ताकि वो main vocals के साथ clash ना हो या merge ना हो और ज़्यदा ना sound करें that's it और इन दोनों को हम एक third FX track पे route कर देंगे जब ये दोनों route होके इस पे आएंगे मलनलब की insert 22 पे आएंगे तो ये phasing issue नहीं create करेंगे सुनिए obviously आपको जो stereo-wide vocals है उसकी volume balance करनी पड़ेगी